Alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu Akbar, Subhanallah, walhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu Akbar, Subhanallah, walhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu Akbar. तू ही मेरी मौला, मेरी मौला, तू ही मेरी मौला, अल्लाह। तू ही मेरी मौला, मेरी मौला, तू ही मेरी मौला, अल्लाह। तू ही मेरी मौला, मेरी मौला, तू ही मेरी मौला, अल्लाह। तू ही मेरी मौला, मेरी मौला। Hi, hello, namaskar and assalamu alaikum to all my friends and viewers of HD Goat Farms. ये हमारी KGF सीरीज़ सीज़न 2022 की 10th वीडियो है और जो बच्चा आप स्क्रीन पे देख रहे हैं ये बच्चे का नाम पिंक गोल्ड है। ब्यूटीफुल रेड एंड वाइट कलर कॉम्बिनेशन, 100% गुलाबी, सुपर एक्टिव और बेहद गरम, माशाल्लाह से लॉन्ग बॉडी स्ट्रक्चर, ब्यूटीफुल सिक्के। आप देख सकते हैं माशाल्लाह से कितना अग्रेसिव और एक्टिव है। माशाल्लाह से हाथ दिखाने की देर है और बच्चा 2 पैर पे आता है। ये बच्चा करंटली 4 दांत है, 36-37 इंच हाइट, अप्रॉक्सीमेट वेट 50-55 kg। ये अपने फार्म का ही बच्चा है। अराउंड 1-1.5 months बैक बॉम्बे जा चुका है, तो जी ये करंटली बॉम्बे में अवेलेबल है। और इसके ओनर का नाम मोहसिन भाई है। मैं उनका नंबर भी डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। जिस किसी को इस बच्चे में इंटरेस्ट हो वो डायरेक्टली उन्हें कांटेक्ट कर सकते हैं। At last, thank you very much for watching this video and take good care of yourself. Allah Hafiz.